जी नाज़रीन, मैं हूँ हकीम इदरीस राजपूत। आज आपको एक नुस्खा बता रहा हूँ जो खांसी के लिए है। अगर ड्राई कफ़ हो, यानी कि गला खुश्क हो रहा हो, तो उसके लिए भी अच्छा काम करता है। अगर बलगम हो तो उसके लिए भी अच्छा काम करता है। तो आम तौर पे ये हर घर में पाई जाने वाली चीज़ें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखें, ये नंबर 1 ये बादाम है। ये बादाम है साबुत, जो मैंने इसको छुरी के साथ इसको छील लिया। ये पानी में डुबो के नहीं इसके छिलके उतारे हुए, बल्कि ये छिले हुए हैं, ठीक है। हाँ, इस तरह आप छील लेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इसके अंदर आयल जो है उसके अंदर ही रहेगा। अगर पानी के साथ भिगो देंगे तो वो उसका उस तरह का इफ़ेक्ट नहीं आएगा, ठीक है जी। ये एक डोज मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखें, ये 3 बादाम इस तरह के आपने लेने हैं, और इस तरह ये काली मिर्च है 3 अदद, ठीक है जी। ये 3 बादाम, 3 काली मिर्च, बादाम छिले हुए, और ये है मलट्ठी, ठीक है जी। ये इस तरह के स्लाइसेस जो हैं वो आपको शायद मार्केट में ना मिले, आपको गोल वो जड़ सी मिलती है जिसके ऊपर मोटी सी, वो आमतौर पे मिलती है। ये एक्चुअल चाइनीज़ जो हर्बल शॉप्स हैं वहाँ उनसे के मिल जाती है, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई चाइनीज़ हर्बल शॉप हो तो आप उनसे ले लें, वो इस तरह बेचते हैं कट करके, स्लाइस करके, ठीक है। तो ये भी तकरीबन उनका जो साइज़ है ये इस तरह करके, ये आप 3 चीज़ें जो हैं इसको 3 ही चीज़ें हैं, ठीक है। इतनी सी ये मलट्ठी, और ये 3 बादाम, और 3 काली मिर्चें। ये एक डोज़ है, एक खुराक है। इनको आपने इसको तोड़ के, आराम से टूट जाती है ये, ठीक है। इस तरह करके तोड़ के तो ये मुंह में रखें, जिस तरह बादाम खाते हैं, पान खाते हैं, जैसे मुंह में एक साइड पे रख के, तो ये इसको आहिस्ता आहिस्ता चबाते जाएं, तो उसका जूस जो है वो निकलते जाएं, और उसके बाद आप सारा इसको खा भी सकते हैं, फेंकने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जब तक ज़रूरत रहे आप इसको इस्तेमाल करते हैं, और आप देखेंगे कि आपको काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। खुश्क खांसी के लिए, क्योंकि ये बादाम है, इसमें तेल होता है, ये नरम करती है। ये जो मलट्ठी है ये वैसे भी खांसी के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और काली मिर्च जो है ये बलगम वगैरह अगर हो तो उसको रिलीज़ कर देती है, गला साफ़ कर देती है। तो आप इसको ट्राई करें, और आप देखेंगे कि इसके अच्छे रिजल्ट मिले। अब एक और मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, ये जो बादाम छीले थे, इसका जो ये उसके ऊपर से छिलका है, ये मैंने ज़ाया नहीं किया, ये वैसे ही पड़ा हुआ, ठीक है। अब आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, इसको फेंके नहीं, क्योंकि इसके अंदर भी काफ़ी ये बादाम के हैं। इसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लें, और इसमें थोड़ी सी हल्दी मिला लें, और थोड़ा सा जो बेसन होता है ये मिला के हस्बे ज़रूरत, तो इसका मास्क बन जाता है जो चेहरे पे लगाते हैं, ठीक है। अगर खुश्क चेहरा हो तो उसमें ये इसमें थोड़ा सा वो डाल के चीज़ें, तो एज ए मास्क थोड़ा पानी डाल के या दूध डाल के तो आप लगाएं चेहरे पे, चेहरा साफ़ हो जाएगा। ख़वातीन ख़ास तौर पे मास्क वगैरह यूज़ करती हैं तो वो इनको इस्तेमाल कर सकती हैं। तो एक चीज़ जो है वो आपको 2 तरह की चीज़ों में काम आएगी, ठीक है जी। ये खांसी का हो गया, और ये चेहरे के सफाई के लिए, ठीक है जी। इसी के साथ हकीम इदरीस राजपूत को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।